الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله على النبي الكريم فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا وقال الله تعالى في موضع آخر وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن أما بعد محترم مصلیان کرام جیسا کہ آپ لوگوں کو معلوم ہے جب ذی الحجہ کا چاند نظر آتا ہے تو تمام لوگوں کے ذہن میں ایک بار گردش کرنے لگتی ہے کہ آپ عید الاضحیٰ کا تہوار منانا ہے اور ساتھ ہی ساتھ قربانی کرنا ہے یہ دونوں باتیں ہمارے ذہن میں خود بخود آنے لگتی ہیں لیکن کیا عید الاضحیٰ کا تہوار اور قربانی ہمیں یوں ہی مل گئی یا اس کے پیچھے کسی کی قربانیاں ہیں تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس کے پیچھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جد امجد یعنی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بے حد اور بے شمار قربانیاں ہیں جس کے بدلے میں اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں عید الاضحیٰ کا تہوار اور یہ قربانی دی ہے لیکن ہم یہ بات بھی جانتے ہیں کہ دنیا میں بڑا بننے کے لیے الٹے سیدھے داؤ پیچ کھیلنے پڑتے یا پیسے اور مال کے ذریعے جاہلوں کو بڑے بڑے منصب مل جایا کرتے نقل کرنے سے لوگوں کو بڑے بڑے عہدے حاصل ہو جاتے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک بڑا بننے کے لیے نہ پیسہ کام آتا ہے نہ کسی کی سفارش کام آتی ہے اور نہ ہی کچھ الٹے سیدھے داؤ پیچ کام آتے ہیں بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک اگر محبوب بننا ہے تو اس کے احکام پر عمل کرنا ہوگا اس کے بعد بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کو محبوب بنانے کے لیے سخت سے سخت آزمائش میں مبتلا کرتے ہیں اور اس کا امتحان لے کر یہ دیکھتے ہیں اس کو تھوک بجا کر یہ چیک کیا جاتا ہے کہ یہ بندہ میرے محبوب بننے کے قابل ہے یا نہیں قرآن کریم میں فرمایا وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ کہ ہم ان لوگوں کو آزماتے ہیں اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جان لے کہ کون سچا ہے اور کون جھوٹا ہے جب ہم یہ بات یہ آیت قرآن کریم کی پڑھتے ہیں تو ہمیں ایک بات ذہن میں آتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو آزمانے کی کیا ضرورت اللہ تبارک و تعالیٰ تو علام الغیوب ہے وہ کالی رات میں کالے پہاڑ پر کالی چوٹی کی حرکت کو بھی جانتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس آیت میں فرما رہے ہیں کہ ہم بندوں کو آزماتے ہیں تاکہ ہم جان لیں کون سچا ہے اور کون جھوٹا ہے اور ایک طرف اللہ تبارک و تعالیٰ علام الغیوب ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو آزمانے کی کیا ضرورت یہ بات ہمارے ذہن میں آتی ہے تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ امتحان جو لیا جاتا ہے یا کسی کو آزمائش میں جب مبتلا کیا جاتا ہے تو اس کے دو مقصد ہوتے ہیں ایک امتحان تو اس لیے لیا جاتا ہے کہ اس شخص کے اندر یا اس اگر استاد امتحان لے رہا ہے تو اس شاگرد کے اندر باپ امتحان لے رہا ہے تو اپنے بیٹے کے اندر
वो सलाहियत है या नहीं ये मालूम करने के लिए इम्तिहान लिया जाता है। और दूसरा इम्तिहान तो इसलिए लिया जाता है कि लोगों के सामने उसकी खूबियां और उसकी सलाहियतें उजागर हो जाए। जैसे उस्ताद होता है वो अपने शागिर्दों को बुलाता है और किसी के भी सामने खड़ा करके फुला फुला सवाल करता है कि बता ये सवाल का जवाब क्या है, तो वो शागिर्द जवाब देता है। उसका उस्ताद का मकसद ये नहीं होता कि अपने शागिर्द का इम्तिहान लिया जाए और सलाहियतों को चेक कर लिया जाए, बल्कि उस वक्त उस्ताद का मकसद ये होता है कि मेरे तालिबे इल्म के अंदर सलाहियत पहले से मौजूद है, मैं उसकी सलाहियतों को दूसरे के सामने उजागर कर दूं, दूसरों को बता दूं कि मेरे शागिर्द के अंदर ये सलाहियतें हैं, इस वजह से मैं अपने शागिर्द से मोहब्बत रखता हूँ और उसको महबूब रखता हूँ। इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला ने जब फरमाया वलकद फतन्नल लदीन मिन क़ब्लिहिम फलयअलमन्नल्लाहु लदीन सदकू वलयअलमन्नल काज़िबीन, तो उसका भी मकसद यही था कि अल्लाह तबारक व तआला लोगों को बताना चाहते हैं कि मैं इस फुला बंदे को महबूब रखता हूँ, तो उसकी वजह यह है इसके अंदर ये सलाहियतें मौजूद है, मैंने इसका इम्तिहान लिया है और ये तमाम इम्तिहान में कामयाब हुआ है। अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अपना महबूब बनाया और अपना खलील बनाया, तो दुनिया वालों के जहन में ये बात आती होगी कि अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ही क्यों खलील बनाया और क्यों अपना महबूब बनाया, तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं एक दूसरी जगह वइज़ इब्तला इब्राहीम रब्बुहु बिकलिमातिन फातम्महु, के मैंने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का इम्तिहान लिया और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम तमाम इम्तिहानात में कामयाब हुए, फातम्महुन तमाम इम्तिहानात को पूरा कर दिखाया। इस वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अपना महबूब बनाया और अपना खलील बनाया। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में आता है अल्लाह तबारक व तआला ने तरह तरह के इम्तिहान लिए और कई इम्तिहान लिए, कई आजमाइशों में, कई बड़े बड़े इम्तिहानों और आजमाइशों में अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को मुब्तला किया और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने तमाम आजमाइशों में और तमाम इम्तिहान में कामयाब हुए। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में आता है कि उनका पहला सख्त इम्तिहान यह हुआ कि आप जिस घराने में पैदा हुए उस घराने का बाप यानी कि आपके वालिद आज़र ये बुत फरोश था, बुत फरोश ही नहीं बल्कि साथ साथ बुत को तराशा भी करता था, यानी कि बुत साज था, बुत को खुद बनाता था और उसकी इबादत करता था और उसको फरोख्त भी करता था। और आपको ये बात मालूम है कि खानदानी जो परंपरा चली आती है और खानदानी जो आदतें होती है उसके साथ बगावत करना ये कोई आसान बात नहीं होती। जैसा कि हम आजकल के मुआशरे में देखते हैं जब शादी ब्याह का मौका आता है तो सबसे बड़ा मसला आता है कि किसको दावत दी जाए और किसको ना दी जाए, तो उसमें इस बात का ख्याल रखा जाता है कि फुला शख्स ने अगरचे वो बहुत दूर का था और उसकी माली इस्तेआत थी, उसने हमको दावत दी थी और हमारी माली इस्तेआत इतनी नहीं है कि हम उसको दावत दे सकते हैं, लेकिन फिर भी हम इस वजह से दावत देते हैं कि फुला शख्स ने हमको बुलाया था। तो ये बात क्यों होती है कि मुआशरे में नाम रखा जाएगा, मुआशरे में एक परंपरा चली आ रही है कि जो शख्स हमें दावत देता है हम भी उसको दावत दें। इसी तरह जहेज का मौका है, लोग कहते हैं कि जहेज मत दो, जहेज देना लानत है, बिल्कुल सही बात है लानत है, लेकिन बूढ़ा और गरीब माँ बाप की बेटी जब वो अपनी बेटी की शादी कराता है तो उसको इसलिए जहेज देना पड़ता है कि मुआशरे की परंपरा है, हालांकि उसकी इतनी इस्तेआत नहीं है कि वो अपनी बेटी का जहेज दे सके, लेकिन उसको इस गलत काम पर आमादा होना पड़ता है, उसको एक गलत काम अंजाम देना पड़ता है,
और उसको कहा जाता है कि आप गरीब है, आप अपनी बेटी का जहेज क्यों ले रहे हैं? तो वो कहता है नहीं, ये मुआशरे की परंपरा है, अगर मैं जहेज आज नहीं दूंगा तो महल्ले वाले और मुआशरे वाले मुझे टोकेंगे और मुझे हार गिनाएंगे कि तूने अपनी बेटी को बड़ा कर दिया और तू जहेज भी नहीं दे सका। हालांकि जहेज ये बहुत बुरी लागत है। हमारे गांव के एक आदमी भी मुफ्ती इस्माइल साहब तो ये फरमाते हैं कि जो शख्स ऐसा कहता है कि जहेज देना सुन्नत है उसको अपने ईमान पर दोबारा कलमा पढ़ लेना चाहिए। आजकल ये दो दलील में पेश करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी फातिमा को जहेज दिया था। हालांकि ये बात बिल्कुल सरासर गलत है। मैं आपके सामने एक छोटी सी और मुख्तसर सी वजाहत कर दूं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत फातिमा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जो कुछ सामान दिया था वो इसलिए दिया था कि हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बचपन से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किफालत में थे। हजरत अबू तालिब के बहुत ज्यादा बेटे थे तो हजरत अली भी उनकी औलाद में से, हजरत अबू तालिब की औलाद में से। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि हजरत मेरे चचा के पास बहुत सारे बेटे हैं, तो हजरत अली को अपनी किफालत में ले लिया। और आप जानते हैं कि जो शख्स अपनी किफालत, जिस शख्स को अपनी किफालत में लिया जाए या जिस शख्स को अपना मुंह बोला बेटा बना लिया जाए, तमाम इखराजात उसके पूरे करने पड़ते हैं। तो हजरत अली, हजरत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत फातिमा को जो कुछ सामान दिया था वो असल में हजरत फातिमा को नहीं बल्कि हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को दिया था, क्योंकि आपकी किफालत में हजरत अली मौजूद थे। तो ये बात जो लोग कहते हैं कि जहेज देना सुन्नत है, तो मुफ्ती इस्माइल साहब इस पर फरमाते हैं कि उसको अपने ईमान पर दोबारा कलमा पढ़ देना चाहिए। तो मैं बात कह रहा था कि मुआशरे से बगावत करना ये बहुत बड़ी आजमाइश है। हर किसी की बस की बात नहीं है कि वो मुआशरे से बगावत कर ले या घर की जो पुरानी परंपरा चली आ रही है उससे बगावत कर ले। तो जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जिस घर में आग खोली थी और जिस मोहल्ले और जिस कबीले में आग खोली थी वो पूरा का पूरा कबीला बुत परस्ती करने मुबतला था, और खुद आपका बाप आज़र ये खुद बुत फरोश था और बुत परस्त था। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब ये बात देखी तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ये सोचा कि कौम को और अपने घराने वालों को और अपने कबीले वालों को उनके मेयार पर उतर कर समझाया जाए। यहाँ पर तबलीगी हजरात भी मौजूद है, वो एक बात खूब अच्छी तरह से जानते होंगे कि जिस शख्स को तबलीग की जाती है या जिस शख्स को दीन की बात बताई जाती है तो दीन की बात उस वक्त सामने वाले के अंदर असरअंदाज होती है जबकि हम खुद उसके मेयार पर उतर जाए और उसको उसके मेयार पर उतर कर समझाया जाए। अगर हम अपने इल्म के मुताबिक समझाया जाए और सामने वाला जाहिल हो, वो कुछ जानता ना हो, किसी चीज से वाकिफ ना हो, कुरान हदीस से वाकिफ ना हो और हम उसके सामने जाकर कुरान हदीस बयान करने लगे, आयतें पेश करने लगे, उसके तराजिम पेश करने लगे, तो वो उसके सर के ऊपर से भाग जाएगा। तो इसलिए जिस शख्स को समझाया जाता है उसके मेयार पर उतर कर समझाया जाता है। जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बात देखी कि मेरी कौम के अंदर लोग सितारों की परस्तिश करते हैं, चांद की परस्तिश करते हैं, सूरज की परस्तिश करते हैं और माबूदों और पत्थरों को माबूद समझते हैं, तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम तो अल्लाह के नबी थे और अल्लाह के नबी को अक्ल सलीम हुआ करती है। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सोचा कि क्यों ना मैं उनको उनके मेयार पर उतर कर उनको समझाऊं। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कौम के सामने बात पेश की कि तुम सितारों की परस्तिश करते हो और तुम सूरज और चांद की परस्तिश करते हो और बुतों की परस्तिश करते हो। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सबके सामने कहा जब आपने एक सितारा को चमकता हुआ देखा, एक सितारा जब नुमाया हुआ और एक सितारा जब निकला, तो आपने फरमाया कौल हादा रब्बी कि ये सितारा मेरा रब है। इस वजह से नहीं कह रहा था कि आपका अकीदा था कि ये सितारा रब है, बल्कि कौन का यह अकीदा था
कौन सितारों को अपना माबूद समझती थी और अपना रब समझती थी। इस वजह से हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कौम के मियार पर उतर को उनको समझाया और कहा कि यह सितारा मेरा रब है। लेकिन जब सितारा दिन का सूरज निकला और यह सितारा गुरूब हो गया तो उस वक्त हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया फलम्मा उहिब्बुला قال لا احب الاثنين کہ ڈوبنے والا اور بے رونق ہونے والا یہ میرا رب نہیں ہو سکتا۔ اور جب سورج چاند نکلا تو اس وقت قرآن کریم منظر کھینچ رہا ہے فلما راى القمر بازغا قال هذا ربي کہ جب چاند نکلا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا قال هذا ربي کہ یہ چاند میرا رب ہے۔ کیوں فرمایا؟ کیونکہ قوم چاند کو اپنا معبود سمجھتی تھی لیکن جب چاند بھی بے رونق ہو گیا دن کا سورج نکلا تو چاند بھی بے رونق ہو گیا۔ اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا جو چاند بے نور ہو جائے وہ بھی میرا رب نہیں ہو سکتا۔ اس کے بعد قرآن کریم آگے منظر کھینچتا ہے فلما را الشمس بازغة قال هذا ربي کہ جب سورج نکلتا ہے تو اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام فرماتے ہیں قال هذا ربي یہ میرا رب ہے۔ لیکن جب سورج بھی رات ہوتی ہے اور سورج بھی ڈھل جاتا ہے تو اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام قوم کے سامنے فرماتے ہیں کہ جو سورج بھی ڈوب جائے اور بے رونق ہو جائے یہ بھی میرا رب نہیں ہو سکتا۔ تو قوم کو یہ بات سمجھ میں آئی کہ یہ بات واقعی حق ہے جو ابراہیم علیہ السلام کے منہ سے نکل رہی ہے کہ جو چیزیں بے رونق ہو جائے اور جو چیزیں ڈوب جائے اور جو چیزیں ختم ہو جائے اور ایک چیز عارضی طور پر ہو وہ چیزیں ہمارا رب کس طریقے سے ہو سکتی ہے۔ تو قوم کو یہ بات سمجھ میں آئی لیکن قوم کی عادت قوم کی برسوں کی عادت اور ان کی برسوں کی عادت تھی کہ وہ بت پرستی سے چلے ہوئے آ رہے تھے بتوں کی پرستش کی جا رہے تھے لیکن قوم نے اس بات کو بھی نہیں مانا۔ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کو بھی سمجھایا قرآن کریم اس کا نقشہ کھینچتا ہے وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَّبِيًّا إِذْ قَالَ لِأَبِيهِ يَا أَبَتِ بڑے عربی کے اندر یا ابتی محبت سے اپنے باپ کو کہا جاتا ہے یا ابتی اے میرے ابو جان یا ابتی لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا لم تعبد آپ ایسے بتوں کی عبادت کرتے ہیں ما لا يسمع جو سن نہیں سکتے ولا يبصر جو دیکھ نہیں سکتے ولا يغني عنك شيئا اور جو آپ کے کچھ بھی کام نہیں آ سکتے۔ لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد نے دیکھا کہ میرا بیٹا خود میری مخالفت پر اتر آیا ہے اور ہمارے آبا و اجداد کی یہ روایت چلی آ رہی ہے اور یہ پرمپرا چلی آ رہی ہے کہ ہم بتوں کی عبادت کرتے ہیں۔ ان کے دل میں یہ بات راسخ ہو چکی تھی کہ بت ہی اصل ہے۔ تو اس لیے آزر نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بات کو سنی انسنی کر دی اور کہا کہ تو چلا جا گھر سے نکل جا۔ تو باپ نے اپنے بیٹے کو گھر سے نکال دیا۔ تو یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے امتحان تھا کہ باپ نے اپنے بیٹے کو گھر سے نکال دیا۔ اس کے بعد جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دیکھا کہ میرے والد یہ بات سننے والے نہیں ہیں تو اپنے گھر کو چھوڑ کر سوچا کہ اب میں اپنی قوم میں دعوت دوں۔ اپنے قوم میں جا کر یہ باتیں لو اللہ تو لو اللہ کا پیغام اپنی قوم والے کو سناؤ۔ تو اپنی قوم کے پاس گئے اور اپنی قوم والوں کو دعوت دی کہ اصل پروردگار اور حق پروردگار صرف ایک ہے اور صرف اللہ ہے۔ لیکن قوم نے بھی اس بات کو نہیں مانا۔ میں قصے کو مختصر کرتا ہوں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کے مندروں میں جا کر تمام بتوں کو توڑ دیا اور جو بڑا بت تھا اس کے کاندھے پر کڑائی رکھ کر چلے آئے۔ جب قوم میلے سے واپس آئی تو جب دیکھا کہ ہمارے بتوں کی یہ گت بنائی ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تو ان لوگوں میں سے بعض نے کہا کہ ضرور ہو نہ ہو یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا کام ہی ہے۔
उन्होंने ही हमारे पुत्रों की गत बनाई है, क्योंकि उनकी उनके मुंह से हमने ये अल्फाज सुने थे, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कौम के सामने कहा था कि मैं तुम्हें तुम्हारे बुतों की जरूर जरूर गत बनाऊंगा। कुरान करीम ने इसका नक्शा खींचा है, तल्लाही लाकीदन अस्नामकुम, कि मैं तुम्हारे बुतों की जरूर गत बनाऊंगा, बाद अन तुवल्लू मुदबिरीन, जब तुम लौट कर चले जाओगे। तो कौम जब मेले में चले गई तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम उनके मंदिर में पहुंचे और तमाम बुतों को तोड़ दिया और बड़े बुत के कांधे पर गुलाली रखकर चले आए। जब कौम वापस आई तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बुलाया गया और कहा कि तुमने हमारे बुतों का ये क्या हाल किया है। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उस वक्त उनके सामने हक की दावत को देना चाहा और बताना चाहा कि असल परवरदिगार अल्लाह है। तो उस वक्त हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने जवाब के पैतरे को बदल दिया और उस वक्त फरमाया कि मैंने आप अपने बड़े पुत्र से पूछो जिसके कांधे पर ये कुल्हाड़ी रखी हुई है, आप उससे पूछो कि किसने इसका हाल ये किया। तो उस वक्त कौम ने फरमाया कि इब्राहिम तू जानता है इस बात को, तू इस बात को जानता है कि हमारे बुत ये बात नहीं कर सकते, हमारे बुत कोई जवाब नहीं दे सकते। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उस वक्त मौके को गनीमत जाना और फरमाया कि जब तुम ये बात जानते हो कि तुम्हारे माबूद और तुम्हारे ये पत्थर के बुत कोई बात का जवाब नहीं दे सकते और कोई हरकत नहीं कर सकते, तो तुम्हारे बुत ये असल माबूद कैसे हो सकते हैं, तुम्हारे बुत ये हक कैसे हो सकते हैं, मुझे इस बात का जवाब दो। लेकिन कौम ने जब इस बात को सुना तो ये कहा, ए इब्राहिम अब पानी सर के ऊपर हो रहा है, बस बहुत हो चुका, हम तुझको सूली पर चढ़ा देंगे। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ये बात उस वक्त के बादशाह वक्त नमरूद के पास पहुंचती है और नमरूद आपको तलब करता है और फरमाता है कि अब हम तुझको देखती हुई आग में डाल देंगे। तो ये यके पास दीगरे सख्त से सख्त इम्तिहान हुए। वक्त बहुत कम है, मैं अपनी बात को मुख्तसर करता हूँ। तो मैं ये बात बताना चाह रहा था कि असल अल्लाह के नज़दीक जो महबूब बनना होता है वो इसी तरह नहीं हो जाता कि अल्लाह के नज़दीक कुर्बानी पेश कर अल्लाह का कोई महबूब बन जाए, बल्कि अल्लाह के नज़दीक महबूब बनने के लिए, अल्लाह का कुर्ब हासिल करने के लिए सख्त से सख्त आजमाइशों से गुजरना पड़ता है, उसके बाद कोई अल्लाह तबारक व तआला का महबूब बनता है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के इसी तरह कई इम्तिहान हुए। इसके बाद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने अपना खलील और अपना महबूब बनाया। तो आज हमारे पास बकरीद का ईद उल अज़हा का मौका है, हम जब कुर्बानी करते हैं तो कुर्बानी सिर्फ और सिर्फ जानवरों के गले पर छुरी चला देने का नाम नहीं है, बल्कि अगर कोई ये चाहता है कि अल्लाह का कुर्ब हासिल हो जाए, अल्लाह की महबूबियत हासिल हो जाए, कोई अल्लाह का महबूब बंदा बन जाए, तो उसके साथ जानवरों के गले पर छुरी चलाने के साथ साथ उसको अपने नफ्स पर भी छुरी चलाना पड़ेगी, उसको लघ्व चीजों को छोड़ना पड़ेगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अहकाम लेकर आए थे और जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके हैं और अपने एक तरफ नफ्स का तरीका है, तो नफ्स के तरीके को दबाकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकाम पर जो अल्लाह तबारक व तआला से लेकर आए थे उस पर चलना पड़ेगा, उसके बाद जाकर कोई अल्लाह का महबूब बनेगा। अल्लाह तबारक व तआला हमें कुर्बानी के साथ साथ अपने नफ्स की कुर्बानी देने वाला भी बनाए। जो कुछ बात कही गई उस पर सबसे पहले मुझे और आप लोगों की भी अमल की तौफीक अता फरमाए। वा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जो हजरात सुन्नत ना पढ़े वो सुन्नत पढ़ो।